दोस्तों, तो आपका स्वागत है इस चैनल पे। तो आज हम लोग एक और पेंटिंग बनाते हैं और इस आज की जो पेंटिंग होगी वो एक बर्ड को लेके होगी, मतलब एक चिड़िया को बनाएंगे जो मधुमक्खियाँ खाती है, जिसका नाम है ब्लू चिक, मतलब नीले गालों वाली चिड़िया। तो उसको आज ड्रॉ करेंगे। तो उससे पहले हम लोग कलर्स के बारे में जान लेते हैं। तो हम कलर्स में कैमलिन के ऑयल पेस्टल्स यूज़ करेंगे, एक्रेलिक में ब्लैक एंड वाइट, एक ब्रश, पेंसिल और ब्लैक स्केच फिनिशिंग के लिए। और इसके मेन कलर्स जो हैं ब्लैक एंड वाइट, डीप ग्रीन और शेप ग्रीन, लाइट ग्रीन और फ्लैश टिंट, डीप येलो और ऑरेंज, डार्क ब्राउन और लाइट ब्राउन। तो ये हमारे कुछ कलर्स होंगे। तो सबसे पहले हम लोग पेंसिल से स्केच बना लेते हैं, फिर उसके बाद उसमें करते हैं कलर। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी वीडियो। दोस्तों, सबसे पहले हम लोग बना लेते हैं स्केच में हम लाइट पेंसिल से लाइट हाथों से इसका आउटर डायग्राम बना लेंगे और कुछ बीच की डिटेलिंग कर लेंगे, जैसे फैदर की लाइनें और आँख और चोंच। ये सारी चीज़ हम पेंसिल से पहले ड्रॉ कर लेते हैं लाइट हाथों से, फिर उसमें उसके बाद कलर करेंगे। हाँ दोस्तों, तो अब हमारा स्केच हो चुका है। तो अब करते हैं इसमें कलर की स्टार्टिंग जो है वो हमारे बैकग्राउंड से की जाएगी और फिर उसके अंदर के पार्ट को बनाएगा। मतलब पहले बैकग्राउंड बनेगा, फिर उसके बाद अंदर की जो चिड़िया होगी उसे बनाएंगे। तो बैकग्राउंड के लिए हमें ग्रीन के तीनों वेरिएंट की ज़रूरत होगी, साथ में ब्लैक और कुछ जगहों पे फ्लैश टिंट। ये इन पाँचों कलर की ज़रूरत होगी। साथ ही साथ एक और चीज़ का भी ध्यान रखें, जब हम कलर कर लेंगे तो इसके कोने को कलर करने के लिए, मतलब इसके जो ब्लर वाला जो पार्ट जो कोना होगा, जैसे इसके पंखों के कोने में, पूंछ के साइड में जो कोना है, उसको जब ब्लर करें तो उसमें कॉटन बड्स का इस्तेमाल करें, यानी ये बड्स जो होते हैं उनका इस्तेमाल करें। और बड़ी जगहों के लिए आप किसी भी टिश्यू पेपर या फिर किसी और चीज़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
हमारा बैकग्राउंड हो चुका है रेडी। तो अब बनाते हैं अपनी चिड़िया को। चिड़िया को हम सबसे पहले इसके सर को बनाएंगे, फिर उसके बाद इसके बाकी के पार्ट्स को बनाएंगे। मतलब पहले हेड को बनेगा, फिर इसकी चेस्ट बनेगी, फिर उसके पंखों को बनाएंगे, फिर लास्ट में जाकर पूंछ को बनाएंगे। तो ऐसे पार्ट्स में डिवाइड आप कर लीजिए ताकि आपको आसानी हो। और इसमें जो यूज़ होने वाले कलर हैं वो मेनली जो हैं वो कुछ हैं। इसमें येलो आता है, ग्रीन आता है और फ्लैश टिंट ऑरेंज और ब्राउन, ये मेन कलर्स हैं इसके। तो आप इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखिए कि कौन से कलर कहाँ यूज़ होने वाले हैं। तो आप वीडियो को आखिर तक देखते रहें ताकि आपको हर एक चीज़ पता चल जाए कि कहाँ पर कौन सी चीज़ यूज़ हो रही है।
दोस्तों, तो अब हमारी पेंटिंग हो गई है रेडी। तो अब उतारते हैं टेप। टेप को ध्यान से और सावधानी से इसे उतारें और अपने दूसरे वाले हाथ का इस्तेमाल ज़रूर करें, क्योंकि इसी टाइम में कलर के निकलने का सबसे ज़्यादा डर बना रहता है। तो आप थोड़ा सावधानी रखकर आराम से टेप को निकालते हैं। तो आप देख सकते हैं कि हमारी पेंटिंग बहुत अच्छी बनी है। आप भी इसे घर पे ट्राई करें और कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको कैसी लगी ये पेंटिंग, और जाने से पहले इसे लाइक ज़रूर कर दीजिएगा।